रुको, स्क्रॉल मत कीजिए। आज मैं आपको खांसी के सिरप के बारे में बताने जा रहा हूं, जो बेहतर है खांसी के लिए, और इससे खांसी, सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों खत्म हो जाती है। आप मेरे हाथ में जो देख रहे हैं वह एक तरह का सिरप है। इसका नाम है ब्रोजीट एलस सिरप। यह खांसी के लिए इस्तेमाल होता है और यह नाक, श्वासनली और यह नाक बहने, छींकने, खुजली और आंखों से पानी निकलने की समस्या से भी राहत देता है। जिसको सांस लेने में दिक्कत रहती है उसके लिए भी उसे होता है। इसका MRP है सिर्फ 125 रुपए। और हाँ, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।